जय श्री राम, जय हनुमान जी की। पहली वीडियो में आपने देखा होगा मंदिर की हालत और हनुमान जी की कैसी हालत थी, कितनी धूल मिट्टी जमी हुई थी, कितनी गंदगी थी। यहाँ पे पूरी साफ़ सफाई की गई है, झाड़ू पोंछा किया, हनुमान जी को साफ़ किया गया है। ये हमारी टीम है, टीम के साथ हमने काम किया। आज चूल्हा भी चढ़ा दिया। अब देख के बताइए, सेवा संकल्प है। जहाँ भी मंदिर दुर्गति में दिखेगा, चीड़ चीड़ अवस्था में दिखा, उसका जीर्णोद्धार, उसकी सेवा मेरा धर्म है। इस चीज़ में मुझे आपका साथ चाहिए। जितना हो दबा के शेयर कीजिए। शेयर नहीं कर सकते तो इंस्टाग्राम चलाना बंद कर दीजिए। आप शेयर नहीं करेंगे फिर भी मैं ये काम करूँगा। जय श्री राम, जय हनुमान जी की। अब दिखाओ।